जिन लोगों को सूखी खांसी आती हो या गीली खांसी, मतलब ये कि कफ वाली खांसी हो या बगैर कफ वाली खांसी हो, बहुत परेशान है। तमाम तरह के सिरप का इस्तेमाल किए, तमाम तरह के गर्म पानी वगैरह वगैरह का इस्तेमाल किया, लेकिन खांसी नहीं जा रही। इंशाअल्लाह ताला ये अमल कर लीजिए, अल्लाह के मुक़द्दस कलाम पाक की बरकत के तुफ़ैल इंशाअल्लाह आपकी खांसी दफ़ा हो जाएगी। करना ये है नाज़रीन किराम कि सलामुन क़ौलम मिर रब्बिर रहीम, ये कुरान पाक की आयत है। इसको आप 41 मरतबा गुनगुने पानी पे गर्म करके, यानी गुनगुना पानी हो उस पे आप 41 मरतबा पढ़ के दम करें, अव्वल आखिर 3 बार दुरूद शरीफ। अपने तमाम दोस्त अहबाब तक इसे ज़रूर पहुँचाएँ, और अगर आप अब तक हमारे चैनल को फॉलो नहीं किए हैं तो ज़रूर फॉलो कर लें इंशाअल्लाह तबारक।